सुबह की पहली किरणें घने जंगल में उतर रही हैं। हरे पेड़ों की पत्तियों पर ओस की बूंदें मोतियों सी चमक रही हैं। तोता मिट्ठू एक ऊंची शाखा पर बैठा मधुर स्वर में गा रहा है। पास ही मोरनी चांदनी अपने रंग बिरंगे पंख फैलाकर नाच रही है, जैसे सुबह की धूप उसके पंखों से खेल रही हो। जंगल हमारा सुंदर घर, सब मिलकर रहें इधर। वाह मिट्ठू, तुम्हारी आवाज से तो सूरज भी निकल आया। अरे चांदनी, सूरज तो रोज निकलता है, पर आज तो तू ऐसे नाच रही है जैसे बारिश आने वाली हो। मिट्ठू, सुना है आज राजा शेरू ने सभा बुलाई है। सभा? इतनी सुबह? जरूर कोई बड़ी बात हुई होगी। जंगल के साथियों, आज मैंने ये सभा इसलिए बुलाई है क्योंकि पिछले कई दिनों से हमारे इलाके में अजीब हरकतें हो रही हैं। कैसी हरकतें महाराज? रात को कोई आकर हमारे तालाब का पानी गंदा कर जाता है। कई पेड़ टूटे मिले हैं। मुझे शक है कि कोई बाहरी जानवर हमारे जंगल में घुस आया है। मैंने देखा था, कल रात मैंने किसी को झाड़ियों में भागते देखा था। उसके दांत चमक रहे थे। मैंने भी ऊपर से देखा था, वो सियार जैसा लग रहा था, पर अकेला नहीं था। हमें सच्चाई पता लगानी होगी। बिना सबूत के किसी को दोष नहीं देना चाहिए। सही कहा मिट्ठू। तू और चांदनी पता लगाओ कि ये कौन कर रहा है। आदेश का पालन होगा महाराज। तोता मिट्ठू और मोरनी चांदनी एक ऊंचे घने पेड़ पर छिपे रहते हैं। मिट्ठू, अगर वो बाघ हुआ तो हम उड़ जाएंगे। शांत हो जाओ, कोई आ रहा है। मैंने कहा था ना, मैंने इसे पहले भी देखा था। आज ये रंगे हाथ पकड़ा गया। सुनो सब, आज रात हम तालाब का पानी मोड़ देंगे ताकि बाकी जानवर प्यासे रहें और हमें शिकार आसानी से मिले। देखा, ये सब उसकी चाल है। चलो जल्दी चलकर राजा को बताते हैं। जंगल के बीच बड़े बरगद के नीचे जानवरों की सभा एक बार फिर लगती है। सभी जानवर वहाँ मौजूद हैं। महाराज, मैंने और झप्पू ने सब देखा है। ये सब सियार फुफकारू की चाल है। झूठ, ये मुझे फंसाना चाहते हैं। शांत रहो फुफकारू। मिट्ठू, क्या तुम्हारे पास कोई सबूत है? हमने देखा था कि वो और उसके साथी पाइप जैसी चीजें लेकर तालाब का पानी मोड़ रहे थे। नहीं, वो मैं नहीं था। मैंने सब देखा है। रात को चांद की रोशनी में फुफकारू सच में वहाँ था। उसने ही तालाब के पास खुदाई की थी। फुफकारू, तूने जंगल का नियम तोड़ा है। सबको प्यासा रखना, धोखा देना, ये अपराध है। महाराज, मुझसे गलती हो गई। मैं भूख और डर से ऐसा कर बैठा। महाराज, इसे सजा के साथ मौका भी मिलना चाहिए। शायद ये सुधर जाए। ठीक है फुफकारू, तू अगले 3 दिनों तक जंगल के तालाब की सफाई करेगा और सभी जानवरों के लिए पानी की व्यवस्था करेगा। धन्यवाद महाराज, मैं अपनी गलती सुधारूंगा। देखो मिट्ठू, अब कितना सुंदर लग रहा है सब। हाँ, जब सब साथ होते हैं तो जंगल भी हंसने लगता है। मिट्ठू, चांदनी, धन्यवाद। अगर तुम दोनों नहीं होते तो मैं शायद हमेशा गलत रास्ते पर रहता। अब तो तू हमारा दोस्त है, लेकिन कोई नई शरारत मत करना। जंगल की असली ताकत है एकता।